गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग। स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। आज हम लोग रूटीन में सर्वे है लेकिन सोम पढ़ेंगे, ठीक है? क्योंकि लास्ट क्लास जो सेकंड हम में कल क्लास था, ड्यू टू बेड वेदर नेटवर्क कंडीशन अच्छे नहीं थे तो हम लोग सोम क्लास को नहीं कर पाए थे। तो आज का क्लास में सोम को क्लास को अभी हम एडजस्ट करते हैं और अभी का जो सर्वे क्लास है वो हम किसी फ्री टाइम में लेंगे। हो सके आज सेकंड हाफ में अगर रही ओके, म्यूट करो, सब म्यूट करो, लोग फोन सब म्यूट करो, अदर डिस्टेंस मिस नहीं होना चाहिए क्लास में। अदरवाइज हम मीटिंग को लॉक कर देंगे, लॉक कर देंगे तो फिर कोई घुस नहीं पाएगा। ओके, तो सोम में हम लोग लास्ट जो पढ़े थे, रिलेशन बिटवीन बेंडिंग मोमेंट, शियर फोर्स एंड लोड इंटेंसिटी, उसका रिलेशन हम लोग स्टैब्लिश किए थे। फिर हम लोग देखे थे कैसे मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट फाइंड आउट किया जाता है एंड पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्शन क्या होता है वो भी कैसे फाइंड आउट किया जाता है, ठीक है? आज हम लोग सोम में कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे, डिस्कशन करेंगे अबाउट shear force diagram and bending moment diagram for various types of loading in various types of beams. Okay, so there are 3 to 4 types of load, like a point load, UDL, UVL, and various types of beams like a cantilever beam, simply supported beam, okay, and any other type of beam है, जैसे कि कंटिन्यूअस बीम है, ओवरहैंगिंग बीम है, ठीक है?
तो अभी हम लोग दो तरह का बीम जो है, एक कैंटिलीवर बीम, दूसरा जो है सिंपली सपोर्टेड बीम। इस दोनों बीम में जब पॉइंट लोड होगा तो उस टाइम शियर फोर्स डायग्राम, बेंडिंग मोमेंट डायग्राम कैसे हम लोग करेंगे। जिस टाइम यूडीएल लोड होगा तो दोनों बीम में शियर फोर्स डायग्राम, बेंडिंग मोमेंट डायग्राम क्या होगा। फिर जब यूवीएल होगा, यूवीएल टाइप ऑफ लोडिंग इन ए ट्रायंगुलर शेप, तो उस टाइम भी इस दोनों बीम पे शियर फोर्स डायग्राम एंड बेंडिंग मोमेंट डायग्राम क्या होगा, हम लोग सॉल्यूशन करके इसका कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे। ठीक है, मेरा आवाज तुम लोग को सुनाई दे रहा है क्लियरली? यस सर। यस सर। ओके, तो अभी तक जो कुछ भी हम बोले हैं इसको ध्यान से तुम लोग सुने हैं, तो एक एक करके हम लोग करेंगे और फिर तीनों लोड का कंडीशन में हम लोग दो तरह का बीम में हम लोग चेक कर लेंगे कि क्या डायग्राम होता है। जनरली जब तुम लोग किसी कंपटीशन एग्जाम देने जाओगे और वहां पे जब एमसीक्यू टाइप ऑफ क्वेश्चन मिलेगा, कैंटिलीवर बीम है, वहां पे एक यूडीएल टाइप ऑफ लोडिंग है, पॉइंट लोड है, सिंपली सपोर्टेड बीम है, उसका वहां पे भी एक यूडीएल टाइप ऑफ लोडिंग है और पॉइंट लोड, और ऑप्शन दिया जाएगा जो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम और शियर फोर्स डायग्राम कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो तुम उस जगह पे अगर ये जो कंडीशन, ये जो कॉन्सेप्ट है, इसको अगर याद रखोगे या क्लियर कॉन्सेप्ट को क्लियर करके रखोगे तो उस जगह पे तुमको सॉल्यूशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगा। वहां पे तुम उस ऑप्शन को देख के, उस डायग्राम का फिगर को देख के तुमको पता चल जाएगा ये आंसर क्या होगा। ठीक है, अगर सिमिलर टाइप ऑफ न्यूमेरिकल अगर दे देगा फॉर ए सिंपली सपोर्टेड बीम और कैंटिलीवर बीम, और जो लोडिंग कंडीशन होगा पॉइंट लोड या यूडीएल, ये ठीक है। तो वही हम लोग एक एक करके यहाँ पे हम लोग देखेंगे। सबसे पहले हम लोग शियर फोर्स डायग्राम का कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे। इन एवरी टाइप ऑफ बीम लाइक सिंपली सपोर्टेड एंड कैंटिलीवर, एंड लोडिंग कंडीशन रहेगा, एक टाइम रहेगा यूडीएल और एक टाइम रहेगा पॉइंट। तो इस दोनों केस में शियर फोर्स डायग्राम क्या होगा। फिर हम लोग देखेंगे कि जब यूवीएल टाइप ऑफ लोड होगा उस दोनों बीम में, तो उस टाइम शियर फोर्स डायग्राम क्या होगा। तो ये कॉन्सेप्ट को हम लोग फास्ट क्लियर करते हैं, शियर फोर्स डायग्राम का कॉन्सेप्ट, फिर हम लोग बेंडिंग मोमेंट डायग्राम का कॉन्सेप्ट हम लोग क्लियर करते हैं। एक एक करके धीरे धीरे हम लोग करेंगे। एक तो स्टूडेंट शायद हमको व्हाट्सएप में क्वेश्चन भेजा था कि इसका शियर फोर्स डायग्राम, बेंडिंग मोमेंट डायग्राम क्या होगा सर। तो उसका आंसर अभी इसलिए हम नहीं किए हैं क्योंकि ये जो अभी का क्लास में जो कुछ भी हम बताए हैं, ये जब तक ना कंप्लीट हम करते हैं तब तक तुम लोग सॉल्यूशन करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा। इसलिए ये जितना सारा क्लास अभी बाकी है, ये जो शियर फोर्स डायग्राम, बेंडिंग मोमेंट डायग्राम का, ये हो जाने दो, फिर तुम लोग खुद ट्राई करना, देखोगे अपने आप सॉल्यूशन हो जाएगा। लेकिन ये कॉन्सेप्ट को तुम लोग ध्यान देके क्लियर करना, तभी हो पाएगा। ठीक है, तो हम लोग आते हैं आज का टॉपिक में। आज का डेट है कॉन्सेप्ट और डायग्राम, फर्स्ट ऑफ शियर फोर्स डायग्राम, बेंडिंग मोमेंट डायग्राम हम लोग बात करेंगे।
हम लोगों को बेसिक कॉन्सेप्ट देना था वो हम लोग दे चुके हैं, हम दे चुके हैं। जो लास्ट एक न्यूमेरिकल हम तुम लोग को बनाए थे स्टेप करके, वो जनरल सॉल्यूशन था। किसी भी न्यूमेरिकल को शियर फोर्स डायग्राम बनाना है या बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाना है तो उसका कैलकुलेशन कैसे करते हैं वो जनरल एक न्यूमेरिकल हम तुम लोग को सॉल्यूशन करके बता दिए थे, उसको भी याद रख सकते हो। अदरवाइज अभी से जो हम कॉन्सेप्ट बोलने जा रहा हूँ इसको भी तुम लोग ध्यान दे सकते हो, इसका हेल्प लेके भी तुम लोग कर सकते हो, ठीक है। इससे भी बेसिक कॉन्सेप्ट जो है जो हम लोग को जानना था फॉर कैलकुलेशन एंड ड्रॉ द शियर फोर्स डायग्राम एंड बेंडिंग मोमेंट डायग्राम, तो हम लोग बहुत पहले ही बेसिक कॉन्सेप्ट हम लोग जान चुके हैं। लाइक कौन है भाई म्यूट नहीं करते हो? क्लास को हमको लॉक करना ही होगा लग रहा है, लॉक कर देते क्लास। नो सर लॉक मत कीजिए, नेटवर्क इशू चलते हैं, हम बैक हो जाएंगे फिर। क्या होगा लॉक करने में? हम मेरा नेटवर्क इशू रहता है, फिर हम बैक हो जाएंगे तो फिर वापस ज्वाइन नहीं कर पाएंगे। सर अलाउंस कर दीजिए ना, आईडी देख के अलाउ कीजिएगा, ऑप्शन रहता है ना। तो उतना देखने का टाइम हमको मिलेगा? जब कोई इस तरह का डिस्टरबेंस करेगा तो तुम ही लोग किसी ने देखोगे और हमको बोलोगे कि सर ये आईडी ये नाम है, फिर उसको हम नोट करके रख लेंगे, ठीक है। ओके सर। तो ओके, तो आज से जो कॉन्सेप्ट हम बताने जा रहे हैं इसको भी तुम लोग फॉलो कर सकते हो, अदरवाइज जो न्यूमेरिकल लास्ट क्लास में हम किए थे उसको भी फॉलो कर सकते हो। तो आज हम लोग क्या बोले हैं कि टाइप्स ऑफ लोड, लाइक ए पॉइंट लोड, यूडीएल। तीन तरह का लोड जब हम लोग जानेंगे, पॉइंट लोड, यूडीएल, यूडीएल। ठीक है। एंड बीम क्या क्या होगा? एक होगा मेरा कैंटिलीवर टाइप ऑफ बीम है और एक मेरा है सिंपली सपोर्टेड बीम। यहाँ पे एक तरफ है हिंज सपोर्ट और एक तरफ है रोलर सपोर्ट। तो सबसे पहले हम इस कैंटिलीवर बीम में यूडीएल लोड हम लेते हैं। W जो है यूनिट पर लेंथ, लोड इंटेंसिटी एंड, दिखाई दे रहा है ना? नहीं दिखाई दे रहा है? ठीक है सर, क्लियर नजर आ रहा है। हाँ, थोड़ा सा भी रोटेट हुआ है। इसका लेंथ यहाँ पे है L और ए बी, ये मेरा पॉइंट लोड है। ये सिंपली सपोर्टेड बीम है जहां पे पॉइंट लोड एक्ट कर रहा है, सेंटर पॉइंट दैट इज P। ये इक्वल टू A प्लस B, ये डिस्टेंस यहां से यहां तक है A और यहां से यहां तक है, ठीक है। फर्स्ट हम लोग इस पॉइंट लोड का केस एंड यूडीएल का केस देखा, ठीक है। सॉरी, यूडीएल का अभी नहीं देखेंगे, अभी हम लोग पॉइंट लोड का केस देखा। यहाँ पे यूडीएल नहीं है, इस कैंटिलीवर बीम में मेरा पॉइंट लोड ही है। कैंटिलीवर बीम जो है इसमें भी मेरा पॉइंट लोड है, कहां पे एक्ट कर रहा है? इसका फ्री एंड पोर्शन में, यहां पे, दैट इज, ठीक है। तो पहले हम लोग इस पॉइंट लोड का केस देख रहे हो। पॉइंट लोड डाला हुआ है एक मेरा कैंटिलीवर बीम में, एक मेरा सिंपली सपोर्टेड बीम में। तो दोनों केस में क्या मेरा शियर फोर्स डायग्राम होगा? तो शियर फोर्स डायग्राम ड्रॉ करने के लिए हम लोग को उसका जो स्टेप है फॉलो करना होगा। सबसे पहले स्टेप 1,
body diagram, free body diagram of a member. तो फ्री बॉडी डायग्राम क्या होगा ना, ये जो मेरा कैंटिलीवर बीम है इसको हम लोग जब फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करेंगे तो क्या होगा, इसका रिएक्शन शो करेगा। यहाँ पे कैंटिलीवर बीम में क्या रिएक्शन होता है, यहाँ पे एक पॉइंट लोड है, यहाँ पे कितना रिएक्शन है कैंटिलीवर बीम में, इस जगह पे कितना रिएक्शन है बोलो। ये जो फिक्स सपोर्ट है, फिक्स सपोर्ट में कितना रिएक्शन है जल्दी बोलो। 3 सर। ये रिएक्शन है, एक हॉरिजॉन्टल एक मोमेंट, 3 रिएक्शन है सर। ओके। तो 3 रिएक्शन है, तो यहाँ पे मेरा एक तो पॉइंट लोड इधर है, पॉइंट लोड क्या कर रहा है, बीम को इस तरह घुमा रहा है, यहाँ पे एक मोमेंट यहाँ पे होगा, इस फिक्स सपोर्ट के कारण ये रिएक्शन दैट इज द एमआर, ये वर्टिकल रिएक्शन दैट इज द आर एवी, एंड ये हॉरिजॉन्टल रिएक्शन दैट इज आर एच। और यहाँ पे क्या है, तो इसको बोलते हैं फ्री बॉडी डायग्राम। तो सबसे पहले स्टेप 1 क्या बोल रहा है, ड्रॉ द फ्री बॉडी डायग्राम। देन सेकंड स्टेप क्या बोल रहे हैं, मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन ऑफ रिएक्शन कैलकुलेट। सेकंड स्टेप कैलकुलेट द मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन of the reaction, of the support reaction। सेकंड स्टेप क्या हो रहा है, फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करने के बाद ये जो मेरा रिएक्शन है सपोर्ट रिएक्शन, यहाँ पे एमआर है, यहाँ पे आरए भी है, पार्टिकल रिएक्शन, ये अननोन है, इसको फाइंड आउट करना होगा, इसका लोड कितना है वो फाइंड आउट करना होगा। वही बोल रहा है सेकंड स्टेप में, कैलकुलेट द मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन ऑफ द रिएक्शन। ठीक है ना, ये जब मिल जाएगा, मान लो ये यहाँ पे मिल गया है x, कैसे कैलकुलेट करते हैं हम लोग, समेशन ऑफ fy, समेशन ऑफ m r, मतलब यहाँ पे एक पॉइंट है ma इक्वल टू 0। जब करेंगे तो यहाँ पे हमको क्या मिलेगा, आरए भी मिलेगा। जल्दी फटाफट निकल के बोलो आरए भी कितना है, आरए भी कितना है जल्दी बोलो। क्या सर, आरए भी कितना है, ये रिएक्शन सेकंड स्टेप में बोल रहा है रिएक्शन कैलकुलेशन करने के लिए। आफ्टर ड्रॉ द फ्री बॉडी डायग्राम देन कैलकुलेट द रिएक्शन। यहाँ पे रिएक्शन अननोन रिएक्शन कौन है, वर्टिकल रिएक्शन, यहाँ पे आरए भी है, आरए भी है, और यहाँ पे एक लोड है पी, तो आरए भी कितना होगा जल्दी बोलो, ये वर्टिकल रिएक्शन कितना होगा, पी होगा सर आरए। पी होगा। अगर हम लोग समेशन ऑफ एफवाई करेंगे तो क्या होगा, ऑल वर्टिकल फोर्स 0, सम ऑफ द ऑल वर्टिकल फोर्स 0, मतलब यहाँ पे आरए भी अपवर्ड पॉजिटिव, ये डाउनवर्ड नेगेटिव, तो क्या हो जाएगा, आरए भी माइनस पी इक्वल टू 0, तो आरए भी इक्वल टू पी। इस इक्वेशन से भी हमको डायरेक्ट मिल जा रहा है, अदरवाइज अगर नहीं मिलेगा तो क्या करोगे, सम ऑफ ऑल मोमेंट फोर्स अबाउट मोमेंट निकालोगे, जहां पे तुमको किसी एक अननोन फोर्स मिलेगा, फिर उस अननोन फोर्स को सेकंड जो इक्वेशन है इक्वेशन में पुट कर दोगे तो सेकंड अननोन फोर्स मिल जाएगा, है ना। तो हम लोगों को यहाँ पे डायरेक्टली एफवाई कर रहे हैं तो हमको आरए भी मिल जा रहा है, रिएक्शन मिल जा रहा है। ये सेकंड स्टेप कंप्लीट। थर्ड स्टेप क्या है, स्टेप 3 और ड्रॉ द shear force diagram and bending moment diagram, follow the steps, step 1, step 2, step 3, step 4, ठीक है, follow the steps, ठीक है। तो सबसे पहले फ्री बॉडी, ये जो मेंबर है, ये जो मेंबर है उसका हम लोग फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ किए। फ्री बॉडी डायग्राम क्या होता है, उसका रिएक्शन शो करना, फ्री में उसका रिएक्शन जो सपोर्ट है वो सपोर्ट का रिएक्शन को शो करना, दैट इज द फ्री बॉडी डायग्राम ऑफ द मेंबर। सेकंड क्या है, कैलकुलेट द अननोन रिएक्शन, कैलकुलेट द मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन ऑफ द अननोन रिएक्शन, कैलकुलेट कर लिए। थर्ड स्टेप क्या है, थर्ड स्टेप क्या है, शियर फोर्स डायग्राम, शियर फोर्स डायग्राम हमको ड्रॉ करना है।
शियर फोर्स डायग्राम ड्रॉ करना है। हम लोग क्या करेंगे, शियर फोर्स डायग्राम ड्रॉ करना है तो हम लोग क्या करेंगे, बोलो, कोई बोल सकते हो, शियर फोर्स डायग्राम ड्रॉ करना है। सेकंड स्टेप कंप्लीट हो गया, यहाँ पे रिएक्शन निकाल दिया। आप सेकंड स्टेप करने के बाद शियर फोर्स डायग्राम ड्रॉ सीआर फोर्स कैलकुलेट करेंगे सर। ओके, शियर फोर्स कैलकुलेशन करेंगे, जो हम इसीलिए हम बोल रहे हैं ना, जो बेसिक कॉन्सेप्ट के पहले हम लोग बता दिए हैं तुम लोगों को एक न्यूमेरिकल करके, शियर फोर्स कैलकुलेशन करेंगे। शियर फोर्स कैसे कैलकुलेशन करेंगे, बोलो, शियर फोर्स सेक्शन काट के सर, और सेक्शन वर्टिकल सर, और वर्टिकल रिएक्शन सेक्शन बाय सेक्शन सर। at a section all vertical force sum of the all vertical force equal to 0, वहां पे हमको at a section shear force मिलेगा, है ना। यस सर। ठीक है, तो shear force कैलकुलेट करो। ठीक है, हाँ सर आप ठीक है। ओके, स्टेप 4, क्लास का टाइम बहुत ही कम है, अब हमको लग रहा है अभी नेक्स्ट क्लास स्टार्ट हो जाएगा, तुम लोगों को खत्म नहीं होगा। बेंडिंग मोमेंट डायग्राम, शियर फोर्स कैलकुलेशन हो गया, शियर फोर्स डायग्राम, उस कैलकुलेशन को देख के शियर फोर्स डायग्राम ड्रॉ कर लिए। नेक्स्ट तुमको क्या करना है, स्टेप 4 में बेंडिंग मोमेंट डायग्राम ड्रॉ करना है। तो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम ड्रॉ करना है, बेंडिंग मोमेंट डायग्राम ड्रॉ करना है, तो क्या करोगे, बोलो। सर बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेट करेंगे। ओके, प्रतीक तुम तो बहुत ही फास्ट हो, घर में ज्यादा पढ़ाई कर रहे थे। सर ऐसा कुछ नहीं, पढ़े थे, कॉन्सेप्ट क्लियर। हॉस्टल में शायद पढ़ाई नहीं कर रहे थे, अभी घर में पढ़ाई लिखाई बंद नहीं है, इसीलिए तुम फटाफट आंसर दे रहे हो। हाँ सर, पेरेंट्स का प्रेशर रहता है सर। हाँ? घर पे पापा मम्मी का प्रेशर रहता है, पढ़ना पड़ता है। हाँ, ठीक है, ऑनलाइन क्लास का एक सुविधा है, सही है। तो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम ड्रॉ करने के लिए हमको बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेशन करेंगे। तो ये जो 4 स्टेप है, ये 4 स्टेप को फॉलो करना होगा फॉर ड्रॉ द शियर फोर्स डायग्राम एंड बेंडिंग मोमेंट डायग्राम। ठीक है, थियोरेटिकली ये 4 स्टेप्स है। अब इसको हम लोग प्रैक्टिकली कैलकुलेशन के साथ हम लोग इसको फॉलो करेंगे। तो अभी ये सब अगर लिखा हो गया तो हम मिटा देते हैं इसको, जल्दी करो, क्लास का टाइम बहुत ही कम है, फटाफट मिटा देंगे इसको। हो गया सर। हाँ, हो गया, ठीक है। यस सर। तो सबसे पहले हम लोग ये जो कैंटिलीवर, ये मतलब प्रॉब्लम 1 है, प्रॉब्लम 1 है और ये प्रॉब्लम 2 है। पहले कैंटिलीवर को हम लोग देख लेंगे कि कैंटिलीवर टाइप ऑफ बीम है जहां पे पॉइंट लोड है, तो वहां पे शियर फोर्स डायग्राम क्या होगा। फिर हम लोग बाद में ये सिंपली सपोर्टेड बीम को देखेंगे, ठीक है। पहले इसको देखो, तो इसका हम लोग सबसे पहले फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ कर लिए, रिएक्शन की कैलकुलेशन कर ली। यहां पे समेशन ऑफ Fy इक्वल टू 0, समेशन ऑफ M A इक्वल टू 0। तो समेशन ऑफ Fy मतलब क्या, ऑल वर्टिकल फोर्स का सम 0, RA भी अपवर्ड को पॉजिटिव, तो ये डाउनवर्ड नेगेटिव है, माइनस P इक्वल टू 0। तो RA भी इक्वल टू कितना है, P है, RA भी इक्वल टू P है। तो हमको यहाँ पे P मिल गया। अब MR मोमेंट अगर निकालना है, तो MR मतलब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ऑल
पार्टिकल फोर्स अबाउट मोमेंट, यहाँ पे क्या है 0 अबाउट पॉइंट ए, इस पॉइंट में मोमेंट क्या है आरए भी, ये फोर्स से डिस्टेंस 0 तो ये 0 है, ये एक मोमेंट है मतलब mr है, ये मेरा क्या है एंटी क्लॉकवाइज नेगेटिव, तो क्लॉकवाइज पॉजिटिव, ये फोर्स के कारण, इस फोर्स के कारण क्या हो रहा है, मोमेंट क्या हो रहा है इस फोर्स के कारण, बोलो जल्दी बोलो, इस फोर्स के कारण क्या हो रहा है क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज सर। क्लॉकवाइज हो रहा है। क्लॉकवाइज पॉजिटिव, ये एंटी क्लॉकवाइज नेगेटिव, यहाँ पे हमको मोमेंट क्या होगा m r इक्वल टू p, डिस्टेंस कितना है l, pl है ना, तो ये डिस्टेंस कितना है p into l, तो ये छोड़ो ये मोमेंट मेरा है, अब यहाँ पे हमको आरए मिल गया p, ठीक है ना, तो आप ये रिएक्शन कैलकुलेशन करने के बाद हमको शियर फोर्स डायग्राम ड्रॉ करना है, तो शियर फोर्स डायग्राम ड्रॉ करना है तो हमको क्या करना होगा शियर फोर्स कैलकुलेशन करना होगा, इसीलिए यहाँ पे एक हम लोग सेक्शन लेते हैं और एक कैंटिलीवर बीम सेक्शन जो हम लोग लेंगे उसका फ्री एंड से लेंगे, फ्री एंड से सेक्शन लेंगे तो सुविधा होगा, मतलब कैलकुलेशन करने में सेक्शन हम लोग फ्री एंड से लेंगे तो कैलकुलेशन करने में सुविधा होगा, इसीलिए फॉर ए कैंटिलीवर बीम हम लोग सेक्शन जो लेते हैं वो फ्री एंड से लेते हैं, मतलब इस जगह पे हम लोग एक से अगर सेक्शन लिए फ्रॉम दिस पॉइंट, इसको हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं, ये मेरा सेक्शन है एट ए डिस्टेंस x, एट ए डिस्टेंस x इक्वल टू यहाँ पे 0, x इक्वल टू यहाँ पे l, ठीक है ना, मतलब इधर से हम सेक्शन ले रहे हैं, इधर से हम लोग सेक्शन ले रहे हैं फॉर ए कैंटिलीवर बीम, इधर से भी ले सकते हैं लेकिन इधर से लेने से मेरा सुविधा होगा, आसान होगा, इसलिए हम लोग फॉर ए कैंटिलीवर बीम हम लोग फ्री एंड से सेक्शन लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे p है, अब इसमें हम लोग क्या करेंगे, इसमें हम लोग शियर फोर्स कैलकुलेशन करेंगे, हम लोग क्या जानते हैं ऑल वर्टिकल फोर्स का सम 0, यहाँ पे क्या है ये मेरा पॉइंट लोड p है, ये पॉइंट इस सेक्शन का इस साइड में मेरा पॉइंट लोड यहाँ पे p है, इस पॉइंट पे तो क्या होगा इस पॉइंट में ऑल वर्टिकल फोर्स 0, अगर हम ये मेरा क्या है लेफ्ट टू राइट, ठीक है लेफ्ट टू राइट, इस सेक्शन इधर राइट टू लेफ्ट जा रहे हैं, यहाँ पे क्या होगा पॉइंट लोड क्या होगा इस पॉइंट में शियर फोर्स कितना होगा, ये अगर p है तो इधर भी एक v होगा शियर फोर्स, तो बैलेंस करेगा, इसके कारण इस लोड के कारण इस पोर्शन में जो शियर फोर्स एक्ट हो रहा है वो क्या होगा अपवर्ड में होगा, दैट इज द v, तो अपवर्ड यहाँ पे क्या होगा, ये अगर पॉजिटिव है राइट टू लेफ्ट अगर देखेंगे शियर फोर्स का साइन कन्वेंशन क्या था लेफ्ट टू राइट पॉजिटिव, लेफ्ट टू राइट नेगेटिव, डाउनवर्ड पॉजिटिव अपवर्ड नेगेटिव, राइट टू लेफ्ट डाउनवर्ड पॉजिटिव अपवर्ड नेगेटिव, है ना, तो यहाँ पे मेरा जो शियर फोर्स आ रहा है इस पॉइंट में कितना हो रहा है v इक्वल टू p हो रहा है, v इक्वल टू p हो रहा है ना, अब इस पॉइंट के कारण मेरा ये जो सेक्शन है इस बीम में हर पॉइंट पे क्या होगा शियर फोर्स मुझे v मिलेगा, हर पॉइंट में हमको शियर फोर्स क्या मिलेगा v मिलेगा, एक p मिलेगा, है ना, तो p इस पॉइंट में भी हमको p मिलेगा क्योंकि इस जगह पे कोई और पॉइंट लोड नहीं है, इस जगह पे कोई और पॉइंट लोड नहीं है, तो एक ही फोर्स है यहाँ पे वर्टिकल फोर्स p है, तो इस पॉइंट पे मुझे v मिल रहा है, तो सिमिलरली इसके बाद कोई और पॉइंट लोड नहीं है फ्रॉम दिस सपोर्ट टू दिस पॉइंट, तो मेरा एवरी पॉइंट पे मेरा शियर फोर्स कितना होगा p ही होगा, है ना, p होगा। अब यहाँ पे जो पॉइंट आ रहा है यहाँ पे भी एक पॉइंट लोड है, इसका ये भी p है, तो इस पॉइंट में भी मेरा शियर फोर्स कितना है p है, ठीक है, इस पॉइंट में भी शियर फोर्स मेरा p है, सेक्शन का अगर इस साइड देखेंगे तो इस पॉइंट में भी मेरा शियर फोर्स कितना होगा p होगा, ठीक है। अब अगर हम लोग शियर फोर्स डायग्राम ड्रॉ करेंगे तो डायग्राम क्या होगा, डायग्राम क्या होगा थोड़ा करके ड्रॉ करते हैं, इधर मेरा v पॉजिटिव है, x इक्वल टू यहाँ पे l, इधर x इक्वल टू है सर वहाँ x इक्वल टू l/2 होगा, l/2 है, लेकिन हम यहाँ पे एट ए सेक्शन, यहाँ पे हम लोग जो सेक्शन ले रहे हैं कितना डिस्टेंस में ले रहा है, यहाँ पे 0 से स्टार्ट कर रहे हैं, 0 से x डिस्टेंस, अब
अब ये पूरा सेंटर में ले रहा है, ये हमको पता नहीं है। अब किसी एक पॉइंट में ले रहा है, कितना डिस्टेंस में, मान ले रहे हैं हम 0 से x डिस्टेंस, इसीलिए यहाँ पे हम लोग यहाँ पे नाम दे रहा है ये डिस्टेंस कितना है, x। ठीक है, जो भी यहाँ पे हमको शियर फोर्स डायग्राम ड्रॉ करने के लिए डिस्टेंस का कोई जरूरत नहीं है। हम देखेंगे ऑल वर्टिकल फोर्स का सम चाहिए, तो ऑल वर्टिकल फोर्स इस सेक्शन में ऑल वर्टिकल फोर्स एक ही है, P है। तो P जो है यही तो मेरा शियर फोर्स है, राइट टू लेफ्ट एरो, तो ये पॉजिटिव है ना, तो ये कितना होगा, ये मेरा P है। तो और इसके बाद इस A पॉइंट से B में कोई तो और पॉइंट लोड नहीं है, तो यहाँ पे एवरी पॉइंट में शियर फोर्स कितना होगा, P होगा। फिर यहाँ पे A पॉइंट आ रहा है, A पॉइंट में भी अगर शियर फोर्स निकालेंगे तो कितना होगा, यहाँ पे तो रिएक्शन हम P निकाले, तो A भी तो सेक्शन का इस साइड देखेंगे तो A भी तो मेरा क्या होगा, P होगा, है ना। तो अब हम देखेंगे जब ड्रॉ करेंगे शियर फोर्स डायग्राम, तो ड्रॉ करने के टाइम इधर x इक्वल टू 0, इधर x इक्वल टू a, ये b इधर नेगेटिव शो करता है, इधर पॉजिटिव शो करता है। अब मेरा शियर फोर्स यहां से स्टार्ट हो रहा है, कितना हो रहा है, इस पॉइंट पे b पॉइंट में शियर फोर्स कितना है, p है। फिर इस पॉइंट में शियर फोर्स मेरा p है, पॉजिटिव क्यों हो रहा है, ऊपर तरफ पॉजिटिव है, पॉजिटिव इसलिए रहेगा क्योंकि राइट टू लेफ्ट सेक्शन जा रहा है, राइट टू लेफ्ट सेक्शन जा रहा है, मतलब क्या, यहाँ पे डाउनवर्ड पॉजिटिव है, ये फोर्स क्या है, डाउनवर्ड है, ये पॉजिटिव साइन होगा, तो पॉजिटिव साइन होगा तो इसीलिए ये मेरा पॉजिटिव में जाएगा, P पॉजिटिव है ना। अब इसके बाद फ्रॉम दिस पॉइंट टू दिस पॉइंट कोई पॉइंट लोड नहीं है, एक ही पॉइंट लोड है, एवरी पॉइंट पे शियर फोर्स कांस्टेंट रहेगा, P रहेगा। तो अब इसको हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं कांस्टेंट, दैट इज द P। एवरी पॉइंट पे मेरा क्या है, शियर फोर्स P रहेगा, मतलब वो कांस्टेंट होगा, है ना। अब A पॉइंट में फिर से मेरा शियर फोर्स कितना हो रहा है, P हो रहा है, ये भी P है, और ये साइड क्या होगा, पॉजिटिव होगा। इस तरह करके हम लोग क्या करते हैं, शियर फोर्स डायग्राम ड्रॉ करते हैं। तो अगर कैंटिलीवर बीम है और उसमें अगर पॉइंट लोड होगा, तो वहां पे शियर फोर्स जो डायग्राम होगा वो क्या होगा, इस डायग्राम का शेप में होगा। ठीक है, मतलब पॉइंट लोड के बाद कोई अगर पॉइंट लोड नहीं रहेगा तो उस जगह पे जो शियर फोर्स का जो लाइन होगा, ये जो लाइन होगा ये कांस्टेंट होगा। ठीक है, फिर जो लास्ट पॉइंट है उसमें भी इक्वल शियर फोर्स आएगा। ठीक है, क्लियर है। तो ये कैंटिलीवर बीम के लिए हम तुम लोगों को बताए हैं। इस आज के क्लास में इतना ही हो पाएगा। तो कैंटिलीवर बीम का जो कॉन्सेप्ट था ये तुम लोग क्लियर कर दो। कैंटिलीवर बीम में अगर कोई पॉइंट लोड होगा तो उसका शियर फोर्स डायग्राम इस तरह। बेंडिंग मोमेंट डायग्राम अभी हम नहीं बताएंगे, पहले शियर फोर्स को कंप्लीट करो फिर हम लोग बेंडिंग मोमेंट बताएंगे। ठीक है, कोई डाउट है बोलो। ओके सर। कोई सर डाउट? एक एग्जांपल के थ्रू बता देते सर। ये एग्जांपल ही है बाबा, ये एग्जांपल है, ये एक न्यूमेरिकल है। अब इस जगह पे मान लो कोई वैल्यू रहा है 50 किलोमीटर, तो p की जगह में 50 हो जाता है, p की जगह में 50 हो जाता है, l की जगह में यहाँ पे मान लो 5 मीटर हो जाता है। अब क्वेश्चन क्या आता है, एमसीक्यू टाइप ऑफ क्वेश्चन क्या आता है, यही न्यूमेरिकल मान लो दे देगा, ये वाला न्यूमेरिकल को दे देगा। एक कैंटिलीवर बीम है जिसमें फ्री एंड में एक लोड वर्टिकल लोड दिया हुआ है, कुछ वैल्यू दिया हुआ है, डिस्टेंस दिया हुआ है। अब शियर फोर्स डायग्राम क्या होगा, शियर फोर्स डायग्राम का ऑप्शन 4 रहेगा। एक ऑप्शन तो ये ऑब्वियसली रहेगा, ऑप्शन 2 में कुछ अदर ऑप्शन रहेगा, ऑप्शन 3 में अदर रहेगा, ऑप्शन 4 में अदर रहेगा। तो तुम जानते हो कि इस केस में अगर कोई कैंटिलीवर बीम है और फ्री एंड में एक पॉइंट लोड है तो उसका डायग्राम इस शेप में होगा। बस इसको टिक मार दो, इस शेप में जो डायग्राम रहेगा उसको तुम वहां पे टिक मार देना, तुम्हारा आंसर करेक्ट हो जाएगा। कैलकुलेशन करने का इतना जो कैलकुलेशन किया है, कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है। वहां पे 2 मार्क्स रहेगा, यहाँ पे कैलकुलेशन करने जाओगे 5 मिनट लग जाएगा। तुम्हारा कॉन्सेप्ट अगर क्लियर रहेगा तो तुम क्या करोगे, फटाफट इस आंसर को टिक मार दोगे, इस डायग्राम का शेप को, शियर फोर्स डायग्राम का शेप को टिक मार दो। ठीक है, क्लियर है। अब v इज इक्वल टू p भी लिखे हैं क्या? क्या सर v इज इक्वल टू p लिखे हैं या फिर v इज इक्वल टू p भी है? v इज इक्वल टू p मतलब यहाँ पे नीचे वाला यहाँ पे जो डाउनवर्ड फोर्स है, अब सेक्शन हम यहाँ पे लिए हैं, तो इस सेक्शन में इस डाउनवर्ड फोर्स के कारण इसका शियर हुआ है, इसका मान लो ये नीचे चल गया, तो अब नीचे तो चल
हो गया, इस लोड के कारण ये नीचे चल जाएगा, मतलब सीआर यहाँ पे दिखाई देगा, लेकिन ये बैलेंस क्यों रहेगा, ये डाउनवर्ड है, तो इधर से भी अपवर्ड एक सीआर दिखाई दे रहा है, तब तो ये बैलेंस में है, और उसी को यहाँ पे हम डिनोट कर रहे हैं भी। तो भी क्या है, भी यहाँ पे जब कैलकुलेट कर रहे हैं तो भी यहाँ पे पी है, मतलब सीआर प्लस यहाँ पे इस पॉइंट में कितना है, पी है, पॉजिटिव पी है। आया समझ में? यस सर। ओके, एंड और एक पॉइंट इसमें हम बता रहे हैं तुम लोगों को, फॉर ए कैलकुलेशन करने के लिए अगर कोई पॉइंट लोड रहेगा, ठीक है, बीम कुछ भी हो सके, तुम्हारा कैंटिलीवर हो या सिंपली सपोर्टेड हो, अगर कोई पॉइंट लोड रहेगा तो जब कैलकुलेशन करोगे तो कैलकुलेशन शियर फोर्स कैलकुलेशन करो या बेंडिंग मोमेंट कैलकुलेशन करो, कैलकुलेशन करने का क्या कांसेप्ट है, मान लो इस जगह पे बी है पॉइंट लोड, तो इस पॉइंट लोड का बी पॉइंट का जस्ट बिफोर पी नहीं दिख रहा है सर। शियर फोर्स just before P, अगर पॉइंट लोड है तो पॉइंट लोड का केस में हम ये जो वैल्यू को डायरेक्ट यहाँ पे कैलकुलेशन किए हैं, तो पॉइंट लोड का केस में हम कैसे कैलकुलेट करते हैं शियर फोर्स को, वही कॉन्सेप्ट हम तुम लोगों को बता रहे हैं, इसमें कोई गलती नहीं हो, ठीक है, इस तरह कैलकुलेशन करोगे तो कोई मिस्टेक नहीं होगा। तो ये यहाँ पे पॉइंट लोड है, तो इस पॉइंट लोड कहाँ पे है, बी पॉइंट पे है, यहाँ पे हम लोग क्या निकालेंगे, फास्ट बी पॉइंट से पहले, मतलब इधर से हम स्टार्ट कर रहे हैं, सेक्शन यहाँ पे लिया गया है x = 0 इधर, तो बी से आगे क्या है, बी से आगे ये है, ये पॉइंट है, इधर पॉइंट है, फिर बी के बाद ये आफ्टर है, तो शियर फोर्स जस्ट बिफोर बी पॉइंट कितना है, बी पॉइंट से आगे शियर फोर्स कितना है, कोई बता सकते हो? और दिख ही नहीं रहा है ऊपर। सर रिपीट कीजिएगा क्वेश्चन। कहां पे दिखा रहा है, ऊपर नहीं दिख रहा है, ओ ऊपर दिख नहीं रहा। अच्छा, ये जो मेरा बी पॉइंट है, यहाँ पे मेरा पॉइंट लोड है, तो हम पॉइंट लोड का केस में शियर फोर्स कैलकुलेशन कैसे करते हैं उसका कांसेप्ट हम तुम लोगों को बता रहे हैं। तो ये पॉइंट लोड है, ये पॉइंट लोड बी पॉइंट पे है, तो कैलकुलेशन जब करोगे तो कैसे करेंगे, हम सेक्शन ले रहे हैं एक से, यहाँ पे x = 0 से स्टार्ट कर रहे हैं, मतलब यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, तो शियर फोर्स बिफोर पॉइंट बी, बी के बाद बी के आगे पॉइंट क्या है, बी के आगे बिफोर ये पोर्शन है, तो बी के आगे शियर फोर्स कितना है, 0 है, क्योंकि बी के आगे कोई तो फोर्स नहीं है, वर्टिकल फोर्स नहीं है, जहां हम ऑल वर्टिकल फोर्स का सम = 0 करेंगे, यहाँ पे कोई वर्टिकल फोर्स नहीं, मतलब यहाँ पे बी के आगे शियर फोर्स 0, ठीक है। अब शियर फोर्स एट पॉइंट बी, शियर फोर्स एट पॉइंट कितना है, इस तरह अगर फॉर ओनली फॉर द पॉइंट लोड का केस में अगर शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट जब कैलकुलेशन करोगे, तो ये जो कॉन्सेप्ट हम बता रहे हैं, इस तरह करके अगर कैलकुलेशन करोगे तो तुम लोगों का गलती मतलब मिस्टेक होने का चांस कम रहेगा, इसीलिए हम इस कॉन्सेप्ट को फॉलो करने बोल रहा हूं। तो आप बोलो शियर फोर्स एट पॉइंट बी कितना है, P सर, P है, क्योंकि यहाँ पे P पॉइंट में वर्टिकल फोर्स P है, तो आप लोग क्या करते हैं, ऑल वर्टिकल फोर्स का सम 0 करेंगे, तो यहाँ पे ओनली फॉर द P है, तो ये B पॉइंट B में कितना है, P है। अब हम यहाँ पे प्रोजेक्ट साइन क्या लेंगे, ये साइन मेरा लेंगे, मतलब x यहाँ पे लिए हैं हम